में मतलब रहा समिति का कोई कारण मेन मौसम का जो गड़बड़ी था उसको देखते हुए सारा पूजा समिति बड़ी दुर्गा का जो भी मतलब कार्यकर्ता और यहाँ के बुद्धिजीवी लोग, समाज के सभी प्रबुद्ध लोग और समिति के लोग और हम लोग भी थे विसर्जन समिति के अध्यक्ष के नाते मैं भी उस मीटिंग में था। सब लोगों का हुआ कि भाई मौसम खराब है, अगर रात में बारिश अगर होती है तो बड़ी देवी का परंपरा रहा सब दिन सालों भर से मतलब कि कंधा पर लेके चलने का। और उसके बाद मूर्ति जो होती है मिट्टी का मूर्ति होती है, अगर पानी अगर रास्ता में अचानक पड़ जाए तो मूर्ति भी मतलब डैमेज हो जाएगा और रास्ता में हम लोग अगर पानी पड़ जाता है तो नाला का भी जो स्थिति है सारा नाला का पानी रोड पे आ जाएगा, प्रतिमा रखने में परेशानी होगी। इसी सब को देखते हुए सब लोगों ने मतलब जो है निर्णय लिया और इस पर पूरा मंथन हुआ कि मतलब हम लोग आज भर छोड़ के कल जो है इसी टाइम पे जैसे कल हो मतलब आज होना था जिस टाइम पे उस टाइम में सिर्फ कटौती किया गया 3 घंटा का और होना उसी तरह कल हुई। 2020 की अगर बात करें तो 2020 में मतलब वो आपका उसमें क्या गड़बड़ी हुआ उस समय हम लोगों को मतलब सेवा नहीं लिया गया था। उस समय 2020 का जो घटना घटा उसमें विसर्जन समिति को किनारे कर दिया गया, जबकि जो विसर्जन समिति हम लोग का जो बना है मुंगेर का वो विसर्जन समिति का काम है कि जिला प्रशासन और पूजा समिति के बीच का कोऑर्डिनेशन करना। और उस बार 2020 में क्या हुआ तो पूजा समिति विसर्जन समिति को जिला प्रशासन की तरफ से किनारे कर दिया गया और उसमें स्थिति यह हुआ था कि 2000 में कोरोना काल था और उस समय चैती दुर्गा का विसर्जन होना था, मूर्ति बैठी थी उस समय और चैती दुर्गा में मात्र 13 से 14 प्रतिमा का विसर्जन होता है। तो उसमें मतलब प्रशासन के द्वारा क्या हुआ कि आपका सारा मूर्ति को अपने स्तर से मतलब उठवा के विसर्जन कर दिया गया। तो उन लोगों के मन में प्रशासन के दिमाग में यही रहा कि मतलब कि दुर्गा पूजा भी इसी तरह हम